speaks on its own. Music needs no language. Music probably is understood in multiple layers. What makes Qawwali very integral to human emotions is the poetic content which comes with Qawwali. Largely, as in the first session, Dinesh Khanna mentioned, that he thought that Qawwali was largely Urdu. Some people think Farsi, and that's about it. But we don't know that there's a whole literature that is part of the Qawwali tradition, which is an intangible heritage and goes on from one generation to the other as oral tradition. Today, I'm delighted that to cover this aspect, I have Dr. Saif Mahmood, who is here with us today. He is the author of a book, Beloved Delhi, A Mughal City and Her Great Poets. He is a poetry and literature critic, commentator, translator, and rights activist. An advocate of Supreme Court of India, he frequently appears before superior courts in India as well as international and domestic tribunals. He is founder of South Asian Alliance for Literature, Art, and Culture, and a leading South Asian name in literary world. He's globally known for enthralling audiences with his passionate recitations of contemporary and classical poets alike. I welcome Sri Saif Mahmood. I've done good research. And in conversation would be me, Manjari Chaturvedi. My work spans over the last 20, 25 years on the Sufi thought, literature, poetry, as well as dance. And today we are going to be talking about poetry. I'm going to ask pointed questions to Saif Mahmood to garner more information about how poetic traditions work in Qawwali. And if we take this forward, Saif, I wanted to ask, which was my opening about this session was, most of the people perceive Qawwali as something which has only Urdu lyrics, or at best, Persian, which, if I may say, are literary languages. Mm-hmm. What about the plethora of poetic content, which is not in these two languages? How does that make the poetic content rich of Qawwali? And it reaches out to the hearts of people of things like Chaptila Nire Mosinena Milaike. Yes. Bahut din bite saiya ko dekhe. Now, this is a very colloquial language. Yes. Well, allow me to first say that very few people would have been able to get me to Bombay today for this, despite my bad health and the clouds in Delhi playing. Wo Faiz ka sher hai na ki wo log bahut khush kismat the jo ishq ko kaam samajhte the ya kaam se aashiqui karte the. Hum jeete ji masroof rahe, kuch ishq kiya, kuch kaam kiya. काम इश्क के आड़े आता रहा और इश्क से काम उलझता रहा फिर तंग आकर आखिर हमने दोनों को अधूरा छोड़ दिया तो ये कह लीजिए ये मंजरी जी का इश्क है कव्वाली से और मेरा इश्क इनके काम से जो मुझे यहां ले आया है मैंने दोनों मुकम्मल किए आज साहब नाउ अबाउट योर क्वेश्चन व्हाट द सेशन इज परहैप्स टाइटल्ड पोएट्री इन कव्वाली A romance to reckon with. Now, what is this poetry? What is the language that we are talking about? Ye jis zaban ka zikr ho raha hai, allow me also to speak in the language of Qawwali. Ji, bahut shukriya, nawazish. To ye jis zaban ka zikr ho raha hai, ye zaban jo hai, ye khusro ki paheli hai. Meer ki hamraaz hai ye zaban. Ye ghalib ki saheli hai, jis zaban ka zikr ho raha hai. Urdu sirf ek zaban ka ya Hindustani Hindi sirf ek zaban ka naam nahi hai. Ek mukammal tehzeeb ka naam hai. It is an exhaustive culture in itself. Aur mera ye khayal hai ki wo tehzeeb, us tehzeeb ka zikr tab tak pura nahi hota jab tak hum Urdu aur Hindi ke jitne bhi dialects hain un sab ko usme include nahi karte. Unka zikr jo hai usme hum nahi karte hain. Brij bhasha hai, avdhi hai, purabiya खड़ी बोली ये सब जो है ये एक पूरा सिलसिला है और एंड आई विल आंसर योर पॉइंटेड क्वेश्चन बट देखिए ये व्हाट इज पोएट्री जो कंटेंट है कव्वाली का वो तो शायरी है और शायरी क्या है वो बात जो आम आदमी
कह नहीं पाता लेकिन दिल में महसूस करता है उसको आसानी से कह देने का जो हुनर है वो शायरी है. और जब आसानी से कह देने के हुनर की बात हो रही है तो जाहिर है जिस जबान की बात हो रही है वो जबान वो है जो हमारी और आपकी बोलचाल की जबान है, जो हम लोग जिसमें आम गुफ्तगू करते हैं. अब ये पूरा एक सिलसिला जो है कव्वाली का, ये जाके हज़रत अमीर खुसरो से मिलता है. और उर्दू की हिस्ट्री तो आप सब लोग जानते हैं, आई नीड नॉट डवेलप ऑन दैट. लेकिन आप देख लीजिए आपकी वहीं से ये बात शुरू होती है और दूर क्यों जाइए, आप छाप तिलक अभी आपने फरमाया या आज रंग है रीमा. अब उनसे शुरू होके ये सिलसिला आता है सिराज औरंगाबादी, नज़ीर अकबर आबादी, गालिब, मीर, मोमिन, दाग और फिर हमारे जो कंटेम्प्रेरी शायर हैं इंक्लूडिंग अल्लामा इकबाल, जिगर मुरादाबादी. लेकिन इस पूरे सिलसिले का जब हम जिक्र करते हैं तो हम बिल्कुल भूल जाते हैं कि इसकी एक बहुत ही अहम कड़ी जो है वो हमारे कस्बाती शायर हैं, जो आपको नॉर्दर्न इंडिया के ख़ास तौर पर उत्तर प्रदेश के छोटे छोटे कस्बों में मिलेंगे, जिन्होंने अवधी में कलाम लिखा है, जिन्होंने पुरबिया में कलाम लिखा है, जिन्होंने ब्रज भाषा में खड़ी बोली में कलाम लिखा है. और उनका भी कंट्रीब्यूशन उतना ही है, कव्वाली का जिक्र कर रहा हूँ मैं, उतना ही कंट्रीब्यूशन है जितना क्लासिकल उर्दू शायरी या क्लासिकल फारसी की शायरी का है. अब मैं सिर्फ दो एग्जाम्पल्स देकर अपनी बात ख़त्म करूँगा. मिलादुन्नबी जो द बर्थ ऑफ द होली प्रॉफिट, उसको जिस तरह से जितनी खूबसूरती से अवधी में या पुरबिया में खड़ी बोली में उसका बयान किया गया है और जैसे उसको कव्वाली में निभाया गया है, वो आपको वैसा वैसा बयान आपको शायद, वैसे दिल छू जाने वाला बयान आपको शायद क्लासिकल शायरी में भी नहीं मिलेगा. जस्ट देयर इज़ नो पैरेलल. जस्ट सी दिस एग्जांपल फॉर इंस्टेंस. अब ध्रुव थे यहाँ पे, चले गए हम लोग प्लेन में जब ये बात डिस्कस कर रहे हैं, तो ही ऑल्सो सैंग दिस ब्यूटिफुली, बारो घी के दिए. और ये सब लोगों ने सुना है, बहुत बहुत आम कव्वाली है कि भैले आमना के ललना बारो घी के दिए अर्श पे आहाकार. जरा अल्फाज देखिए, अर्श पे आहाकार मची है धरती गाए मल्हार, आज मोहम्मद पैदा भैले कहे जिब्रील पुकार, भूरे नाचे छमाछम आज अब्दुल्ला के आंगनुआ. दैट वाज मोहम्मद प्रोफिट्स फादर. अब्दुल्ला के आंगनवा बारो घी के दिए बैले आमना के ललनवा. अब एक चीज़ और देखिए आप, बहुत छोटी सी, ये तो बड़ी आम बात है, छोटे छोटे कस्बों में छोटी छोटी दरगाहें हैं जहाँ पे ऐसी ऐसी चीज़ें गाई जा रही हैं जो कभी पब्लिक डोमेन में आती ही नहीं है, हम लोगों ने सुनी नहीं पॉपुलर डोमेन में. माई ददिहाल इज़ फ्रॉम अ स्मॉल डिस्ट्रिक्ट इन यूपी बॉर्डरिंग नेपाल कॉल्ड बहराइच. बहराइच में बहुत मशहूर दरगाह है गाजी मियाँ की दरगाह, हज़रत सालार मसूद गाजी की. वहाँ पे साहब मैंने अपने बचपन में सुना है, और वो साहब कव्वाल नहीं थे लेकिन कव्वाली के तर्ज पे वो ये एक नात गाया करते थे, उसके मैं आपको दो शेर सुना देता हूँ. और ये मेराज का जिक्र हो रहा है, द असेंट, द डिवाइन असेंट. इट इज बिलीव्ड इन इस्लाम दैट द प्रॉफिट वाज टेकन टू द सेवन स्काइज ऑन एन असेंट. और वो इतनी देर का था वो बस अल्लाह मियाँ से मिलने के लिए कि जब वो वापस आए तो उनकी जो कुंडी थी घर के दरवाजे की तब भी वो खटक रही थी उस वक्त भी. तो इट वॉज जस्ट फॉर अ कपल ऑफ मोमेंट्स. और वहाँ से वो जाके वो उनको मिलते हैं, मतलब देख तो नहीं पाते हैं बट ही मीट्स गॉड फ्रॉम अ डिस्टेंस, फ्रॉम अ पर्दा, फ्रॉम बिहाइंड अ पर्दा. और उनसे जो भी अपनी शिकायत वकायत है वो करके और उनकी जो भी डायरेक्शंस हैं वो लेके वापस आते हैं. अब ये दो शेर सुनिए आप कि रब से मिलन को रब का दुलारा रब की नगरी जावत है. रब से मिलन को रब का दुलारा रब की नगरी जावत है, काह कशा चरणन का चूमत चंदा नैन बिछावत है. और कहा यह जाता है कि पहले जब वो गए थे तो अल्लाह मियाँ ने यह फरमाया था कि तुम 40 बार नमाज पढ़ोगे या 35 बार नमाज पढ़ोगे, तो जब वापस आ रहे हैं तो उन्होंने सोचा कि भाई ये कैसे हो सकता है. सो ही वेंट बैक टू सीक रिव्यू. रिव्यू में वो 5 वक्त की नमाज हो गई. तो इस पर शेर देखिए कि क्षण में कह, क्षण है एक क्षण, वापस आए और कुंडी अभी भी ऐसे खड़खड़ा रही है. क्षण में कह के मन बसिया से अपनी बतियां हमरी बिपता, मन में कह के मन बसिया से अपनी बिपता, अपनी बतियां हमरी बिपता, शाहे उमम उम्मत के लिए एक तोहफा बख्शिश लावत. तो ये बख्शे गए हैं कि साहब 40 से 5 नमाजें हो गई. ये है, दिस इज आवर वर्नैक्युलर ट्रेडिशन दैट वी आर टॉकिंग अबाउट. और ये बिल्कुल अनजान लोग हैं. कस्बाती रंग का बहुत ज्यादा कंट्रीब्यूशन है शायरी में. और ये जो हमारी एक पूरी गंगा जमुनी तहजीब है, ये जो सिंक्रेटिक कल्चर है हमारा, सी कव्वाली इज़ परहैप्स वन ऑफ द बिगेस्ट इक्वलाइजर्स इन दिस कंट्री. दैट द सिंक्रेटिक सिंबलिज्म ऑफ कव्वाली कैन नॉट बी स्लाइटेड. और अली सरदार जाफरी के एक कथे पे ख़त्म करूँगा सवाल का जवाब में, कि
वो कहते हैं कि वो जिसके फैज से ज़बान की बात हो रही है, वो जिसके फैज से गालिब हुआ था नगमा सरा, ज़बान जिसको दिल्ली की आबरू कही है, रवानी ऐसी कि गंगा की खाई है कस्में, जवानी ऐसी कि जन्नत की आबजू कहिए, उठे तो मौजज़े नुत्क को दुआ दीजिए, द मिरेकल ऑफ स्पीच, उठे तो मौजज़े नुत्क को दुआ दीजिए, और गिरे तो आंख से टपका हुआ लहू कहिए। तो ये कव्वाली में आपको ये उतार या चढ़ाओ या आंख से टपका हुआ लहू ये सब मिलेगा। बट डू यू फील दैट इन दिस होल प्रोसेस ऑफ वर्नैक्युलर पोएट्री द ट्रेडिशंस आर केप्ट मोर अलाइव एज अ oral tradition rather than written, because most of these poetry are not even written. Yes, certainly that's true. It is an oral tradition, most of it. I have been laboring hard to find these these vernacular naats, etc., in a written version anywhere. And even the naat, the two shairs that I just recited of, those are Asar Behraichi. He is alive, still alive. He's very old. लेकिन कहीं भी लिखा हुआ कहीं कुछ नहीं, उसके बहुत सारे रीजंस हैं व्हिच ऑब्वियसली कैन बी डिस्कस्ड। बट देयर इज दिस फियर व्हिच आई हैव सीन ओवर द कपल ऑफ इयर्स इज दैट विद द ओल्डर जनरेशन ऑफ कव्वाल्स दे फॉरगेट टू और थ्री लाइंस, नाउ दे से अब ये याद नहीं है, अब याद नहीं है, व्हिच मींस दैट देयर नेक्स्ट जनरेशन वुड नॉट नो दोस थ्री फोर लाइंस, उसमें कुछ अपनी तरफ से जोड़ देंगे, या वो कुछ जोड़ देंगे, करेक्ट। सो देयर इज दिस फ्लूइड ट्रेडिशन ऑफ पोएट्री which moves along with Qawwali, which doesn't come under the I should not use the word academy, scholarly domain. Certainly, what is really happening is, and it's actually abhorrible in the sense that even in universities in Awadh, and there are some great universities, Lucknow and Allahabad, etc., I have not come across a single thesis, a PhD thesis or an MPhil dissertation where somebody has actually chronicled all this. इट्स एंड ये लेकिन ये सिर्फ कव्वाली और जो है ये कस्बाती शायरी की बात नहीं है, ये तो हमारे यहाँ एक यूनिवर्सल फिनोमिनन हो गया है। अब तो आप क्लासिकल उर्दू शायरी तो चलिए ज़माने में लिख दी गई, हो गया, आप गालिब का दीवान उठा लीजिए, आपको पांच नुस्खे मिलेंगे गालिब के दीवान के, कौन सा उसमें से सही है, बिकॉज इट्स ऑल बेस्ड ऑन ओरल ट्रेडिशन। गालिब तो है नहीं बताने के लिए कि मैंने ये नहीं कहा था। इसी सिलसिले में आपसे एक और सवाल पूछूंगी जो कि बहुत सबके जहन में आता है, एंड आई एम श्योर एवरीबडी हियर वुड यू नो ऑल्सो असर्ट विद इट, इज दो एस्पेक्ट बताए जाते हैं जब पोएटिक ट्रेडिशंस की बात करते हैं और जब इश्क की बात करते हैं, तो इश्क के हकीकी और इश्क के मजाजी। अब कैसे ये डिफ्रेंशिएट होता है पोएटिक ट्रेडिशंस में, कि जैसे कि आजकल एक बड़ी आम बात है कि अगर किसी गाने में मौला शब्द आ गया तो जी ये सूफी सॉन्ग है, सूफी सॉन्ग। हाँ, तो अब ये पोएटिक ट्रेडिशंस में कैसे ये ट्रांसलेट होता है कि what is इश्क हकीकी, what is इश्क मजाजी, और उसका कैसे poetry में balance आता है? देखिए, दो इसमें चीजें, I've written actually a great deal about this also in my book. So please read his book also. It's called Beloved Delhi. Yeah, that's called Beloved Delhi, a Mughal city and her greatest poets. And some of the greatest poets, like Khwaja Mir Dard, for instance, were actually from a Sufi tradition. अब बात यह है जो आप कह रही हैं कि इश्क मजाजी और इश्क हकीकी का जो डिफरेंस है उसको कैसे डिस्टिंग्विश किया जाए प्रैक्टिकली शायरी में वगैरह। नाउ उर्दू स्कॉलर्स हैव वेरी शार्पली डिस्टिंग्विश्ड बिटवीन इश्क मजाजी एंड इश्क हकीकी, एंड लिटरली द वर्ड मजाजी मीन्स मेटाफोरिक, सो इश्क मजाजी वुड लिटरली मीन मेटाफोरिक लव, इज लव फॉर अ फेलो ह्यूमन बींग, आदमी औरत के बीच का प्यार की मोहब्बत। एंड इश्क हकीकी, हकीकी, द वर्ड हकीकी वुड मीन रियल और ऑथेंटिक, तो द रियल लव एज कम विच इज लव फॉर गॉड और फॉर द डिवाइन, एंड एज कम्पेयर टू दैट, सिंस द लव फॉर अ फेलो ह्यूमन बींग इज ओनली मेटाफोरिक, तो वो इश्क मजाजी हो गया। लेकिन लेट मी से दिस, लेट मी काइंड ऑफ पॉइंट अ कैवियट, क्लासिकल उर्दू पोएट्स देमसेल्व्स हैव नॉट मेड एनी सच डिस्टिंक्शंस। These distinctions were made later by scholars and critics who believe in, neat binaries. ये उन लोगों के बनाए हुए distinctions हैं। जब वो शायर शायरी कर रहा था तो ऐसे कोई distinction नहीं था उसका। एक शेर है, मुझे याद नहीं है किसका शेर है, बहुत उम्दा शेर है, इसके जवाब में इसी बात का जवाब देता है वो कि हकीकी इश्क की इश्क मजाजी पहली मंजिल है, हकीकी मेटाफोरिक लव इज द फर्स्ट डेस्टिनेशन ऑफ डिवाइन लव, इश्क हकीकी इश्क की इश्क मजाजी पहली मंजिल है,
चलो सुए खुदा ए जाहिदो कुए बुता होकर. Let's reach the destination of the divine through the lane of the idols. तो जब तक इश्क मजाजी नहीं होगा इश्क हकीकी तो हो ही नहीं सकता. अब मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ, ऐसी बहुत सारी आपको चीज़ें मिलेंगी जो बयक वक्त उसको आप इश्क मजाजी भी कह सकती हैं, उसको आप इश्क हकीकी भी कह सकती हैं, दोनों के लिए इस्तेमाल हो सकता है. अब एक शेर है मेरे ख्याल से बेदम बारसी का शेर है शायद कि अब आप ये महबूब कौन सा महबूब है, ये इंसानी महबूब भी हो सकता है और हो सकता है कि मेरी अर्ज़ तमन्ना भी अजब अर्ज़ तमन्ना है, मेरी अर्ज तमन्ना भी अजब अर्ज तमन्ना है कि तुझसे मांगता हूँ और तुझी को मांगता हूँ मैं. क्या शेर है साहब, देखिए आप दो शेर और सुन लीजिए आप. ये सिराज औरंगाबादी की गज़ल है जो कव्वाली में गाई गई है, खूब गाई गई है, हर आदमी ने गाई है. मैं अभी ध्रुव से जो है गुजारिश कर रहा था कि भाई आप भी गा दीजिएगा, तो उन्होंने खैर नहीं गाई बहरहाल. तो वो ये नेक्स्ट सेशन. हाँ तो ये जो गज़ल है इसके बारे में उर्दू स्कॉलर्स आर यूनानिमस दैट दिस इज़ परहैप्स द most classical piece in Urdu ghazal ever written. Aur ye shuru yahan se hoti hai ki khabar-e-tahayyur-e-ishq sun, and I'll just translate this also for your benefit. Khabar-e-tahayyur-e-ishq sun, na junoon raha na pari rahi, na to tu raha na to main raha, jo rahi to bekhabari rahi. अब आप लोग समझ ही गए हैं तो मैं तर्जुमा करने की ज़रूरत नहीं है. लेकिन दूसरा जो शेर है वो बहुत ही ज़बरदस्त शेर है कि शहे बेखुदी ने अता किया मुझे एक लिबास बरहनगी, दी लॉर्ड ऑफ ओब्लिवियन गेव मी ए ड्रेस ऑफ नेकेडनेस. शहे बेखुदी ने अता किया मुझे एक लिबास बरहनगी, न खिरद की बखिया गिरी रही न जुनू की पर्दा धरी रही. Neither is there a stitch of intellect in it, nor a wheel of madness or passion. Aur aakhri sher ye hai ki ye bahut zabardast sher suniyega Manjari ji ki wo ajab ye aapki nazar hai ki wo ajab ghadi thi ki jis ghadi liya dars nuskhe ishq ka, that moment when I decided to learn the lesson of love. Wo ajab ghadi thi ki jis ghadi liya dars nuskhe ishq ka ki kitab अकल की ताक पे जो धरी थी त्यों ही धरी रही. तो ये अब ये देखिए महबूब के लिए भी हो सकता है, ये अल्लाह के लिए भी हो सकता है. तो इसमें ये जो डिस्टिंक्शन इंटरप्रिटेशन इज अ वेरी स्ट्रेंज थिंग. यू नो एवरीवन इज ऑब्वियसली फ्री टू इंटरप्रेट द वे दे वांट. यू कैन इंटरप्रेट द सेम शेयर एज अ रोमांटिक शेयर और एज अ स्पिरिचुअल शेयर. नाउ But the thing I want to say is that nothing can be interpreted in vacuum or without a context. Now, in most cases in classical Urdu poetry, the poet is dead. So you don't know the real context except through oral traditions or certain books on literary history, etc. Now to insist in these circumstances, ki nahi sahab, Khwaja Mir Dard ne to sirf Sufi shayari kari, sirf haqiqi shayari kari hai, ye mere khayal se, maaf kijiyega, lekin himakat hogi. Ek ye kavita ka ye hai na ki वो सिर्फ अधूरा आधा सच होता है, वो पूरा तब होता है जब सुनने वाला थोड़ा अपना सच भी उसमें मिला ले. तो ये आई थिंक आई विल लीव इट एंटायरली टू द लिसनर टू डिसाइड व्हेदर इट इज हकीकी और मजाजी. दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट एंड दैट्स व्हाई दिस क्वेश्चन वाज देयर बिकॉज इट्स वेरी वेरी टुडेज वर्ल्ड नीड टू पुट एवरीथिंग इनटू स्ट्रेट बॉक्सेस एंड सेल इट इनटू स्ट्रेट बॉक्सेस बट देयर आर लॉट ऑफ थिंग्स व्हिच डू नॉट फिट इनटू दोस स्ट्रेट बॉक्सेस एंड दे वेवर इन एंड आउट. And that is the beauty of those traditions. एक और ऐसा सवाल पूछना चाहूँगी जो आपके लॉयर होने से भी ताल्लुक रखता है. इरशाद, उसकी फीस देंगी आप? नहीं बिल्कुल नहीं, इन सब के लिए सवाल पूछ रही हूँ. आजकल हम बॉलीवुड में बहुत सी ऐसी कवालियाँ सुनते हैं जो बॉलीवुड सॉन्ग बन जाते हैं. अब उसमें जहाँ तक देखी जाए वो ट्रेडिशनल पोएट्री होती है. जैसे मैं अगर एग्जाम्पल दूँ भर दो झोली मेरी या मोहम्मद, अब वो एक बॉलीवुड सॉन्ग है. ये एक ट्रेडिशनल कवाली है जिसके अपने शब्द थे, जिसके अपनी एक लिखी गई थी. अलाहाबाद के एक जनाब थे, उन्होंने लिखी थी, जो कि बाद में पार्टीशन के टाइम पे पाकिस्तान चले गए, फिर वहाँ रह गए. पर ठीक है, वो लिखकर गए, वो बड़ी पॉपुलर हुई, साबरी ब्रदर्स ने गाई, पॉपुलर हो गए. पर आज वो एक बॉलीवुड सॉन्ग बनी किस तरह से कि उसमें चार पाँच लाइनें दो अंतरे नए जोड़ दिए गए. पर क्या आज जितने लोग यहाँ बैठे हैं उनको वो चार पांच लाइनें जो जोड़ी गई वो बिल्कुल याद नहीं है, पर सबको भर दो झोली मेरी या मोहम्मद याद है.
क्योंकि वो ओरिजिनल पोएट्री थी. तो इस फॉर्मेट में जब इतना कुछ इफ आई मे से कॉपी पेस्ट हो रहा है, तो हम अपनी ट्रेडिशन को किस तरह से क्रेडिट दें, किस तरह से उसको बचा के रखें, या वो सब ऐसे ही कॉपी पेस्ट होके मिलके फिनिश हो जाएगा कहीं? इसका आप मुझे इजाज़त दें, मैं तीन चार चार पाँच मिनट में जवाब दूंगा, क्योंकि इसमें बहुत सारी लेयर्स हैं जो आपके सवालात हैं. यू हैव सेड दैट आई शुड आल्सो वेयर माय लॉयर्स हैट एंड आंसर दिस क्वेश्चन, सो आई विल डू दैट एज़ वेल. देखिए, उर्दू शायरी में लिरिक्स जो हैं या गीत का हमेशा से ही एक बहुत पुराना सिलसिला रहा है, बहुत अहम सिलसिला है. मीरा जी वगैरह ने जिस तरह के गीत लिखे हैं. लेकिन जहाँ तक फिल्म का सवाल है, वही आपने सवाल पूछा, जहाँ तक फिल्मी शायरी, फिल्मी लिरिक्स का सवाल है, जिससे कि कव्वाली भी जुड़ी हुई है, पहले तो हर फिल्म में कव्वाली हुआ करती थी साहब ना, एक ज़माने में फिल्मी शायरी ऐसी थी कि उसका एक बहुत ही आला मकाम था. कौन लोग थे जो शायरी कर रहे थे? कैफी आज़मी, साहिर लुधियानवी, मजरू सुल्तानपुरी, ये सब लोग थे. और कमाल ये था कि ये सारे के सारे, मोस्ट ऑफ देम, ये मेन स्टेज मुशायरे के भी शायर थे, ये फ़लसफ़ी भी थे, और ये साथ साथ फिल्मों में भी शायरी कर रहे थे. कौन कह सकता है? अब आप एक शेर सुनिए ज़रा, बिल्कुल जिसको आप कहती हैं कि स्पिरिचुअल माना जा सकता है ये शेर, कि ये मजरू सुल्तानपुरी साहब का शेर है कि मुझसे कहा जिब्रील जुनू ने, दी गैब्रियल ऑफ मैडनेस ऑफ पैशन टोल्ड मी, कि मुझसे कहा कि जिब्रील जुनू ने, ये भी वही इलाही है, दिस टू इज़ डिवाइन रेवोल्यूशन. क्या? मुझसे कहा जिब्रील जुनू ने, ये भी वही इलाही है, मजहब तेरा मजहब दिल है, बाकी सब गुमराही. अब कौन कह सकता है कि ये शायर जिसने ये शेर कहा हो, या कितने ही सोशलिस्ट कम्युनिस्ट शेर कहे हों, वो ये भी कह रहा था कि छुपा लो यूं दिल में प्यार मेरा कि जैसे मंदिर में लौ दिए की. तो एक बॉलीवुड में एक एक देर वॉज अ स्टैंडर्ड टू बी मेंटेन्ड, और वो होता रहा. अब गर्म हवा में आप देखिए, कैफी कंप्लीटली आउटडज हिमसेल्फ व्हेन ही सेज, जब वो जाएगा कौन आके प्यासा तुम्हारे दर से. और अगर मैं एक बात कहूं कि वही एक ऐसी मॉडर्न शायरी है जो आज ट्रेडिशनल कव्वाली बन गई है. That's the only example. मौला सलीम चिश्ती, आका सलीम चिश्ती. कुछ जाम से पियेंगे, कुछ मेहरबान नजर से, ये संग दर तुम्हारा तोड़ेंगे अपने सर से, ये दिल अगर दोबारा टूटा सलीम चिश्ती. Look at the real threat in this. But that's an exception. ये तो ये बातें भी थी बॉलीवुड में, लेकिन अब क्या हो गया है कि धीरे कैसे धीरे बचाया जाए? अब धीरे धीरे हो क्या गया, एंड दिस इज नॉट जस्ट कव्वाली, इज अ लार्जर इशू इन्वॉल्वड हियर व्हिच हैज आल्सो इम्पैक्टेड कव्वाली. हो क्या गया है कि फिल्मों में इस्तेमाल होने वाले जो लिरिक्स हैं, वो जब जो लिरिक्स की जब फिल्म से कुछ से उनको जोड़ा जाता है, तो उनकी कुछ इंटेलेक्चुअल डाउनग्रेडिंग हो रही है. अब आजकल शायरी के नाम पर फिल्मों में क्या हो रहा है, इस पर तो आप मेरी जबान ना ही खुलवाएं तो बेहतर है. लेकिन जो कुछ भी हो रहा है, वही कव्वाली के साथ भी हुआ है. एक सागर खयामी का कथा है कि दिल को लुटे, ये जवाब है आपका, दिल को लुटे जा को मिटे, खासा जमाना हो गया, ख़त्म दुनिया से मोहब्बत का फसाना हो गया. और टैगोर ने झुककर कहा ये इकबाल से, इलू इलू हिंदुस्तान का कौमी तराना हो गया. तो साहब यही जो है ना, वो कव्वाली के साथ भी हुआ है. इफ आई मे से, दिस इज अ स्पेक्टेक्युलर डिक्लाइन इन लिरिक्स इन जनरल, which has also impacted the Qawwali lyrics. Now, your question, wearing my lawyer's hat first, you see, both arguments can be made. Ab aap keh rahi hain ki ek line aapne ek kisi traditional Qawwali ke le li, usme char line apni jod li. Somebody, an intellectual property lawyer, could argue that, well, yes, this is a complete infringement of copyright. At least, if nothing else, it is riding on the goodwill and reputation of some other author. Another copyright lawyer would argue that, well, this is an inspiration, and I have added six lines of my own, and by doing that I have made an original work of art, original piece of art in itself. Lekin isse koi disagree nahi kar sakta shayari mein, from a poetic perspective of a literary or that, this impinges on the integrity, on the very integrity of the work. And then the question with that is raised is a question of morality, and from the perspective of poetry, I think it ought to be abhorred, it ought to be rejected. Ab sirf ek aakhri example dekh ke main apni baat khatam karta hu. Kuch dino pehle ek jagah gaya hua tha, wahan ek bahut mashhoor Bollywood ke singer jo hain wo aaye the. I was speaking here to sing, aur jab wo aaye to unse kaha gaya ki sahab aap kun fayakun ga dijiye. Ab sahab, Quran Sharif mein surah Maryam hai jisme ye words aaye hain, kun fayakun kya hai? When Mary says,
to Archangel Gabriel, ki ye kaise ho sakta hai? How is it possible? I have never touched a man. How can I have a child? He says, it's your Lord who says, be, and it happens. Kun fayakun. Kun is be, fayakun, and it happens. Ab, aur John Elia ka sher hai na, ki hasile kun hai, ye jahan hai kharab. This world is the result of the divine be. Hasile kun hai, ye jahan hai kharab. Yahi mumkin tha itni ujlat mein. भाई इतनी जल्दी में तो यही हो सकता रहा, सदाम कुछ नहीं कर सकते रहे. नाउ वहाँ लोग जो है कुन फायाकुन गा दीजिए. आप एक आदमी के मैं लिख के आपको दे दूँ एफिडेविट पे, किसी के समझ में आ रहा हो कि इसका मतलब क्या है. बट इट मेक्स फॉर गुड पॉप, इट मेक्स फॉर अ गुड डांस नंबर. सो दिस इज वेयर वी आर एक्चुअली हिटिंग द मोरालिटी, द इंटीग्रिटी ऑफ लिरिक्स एंड ऑफ कव्वाली. इसको अगर बचाना है तो वही सब करना पड़ेगा जो कि शायरी को बचाने के लिए करना पड़ चाहिए हमें, लेकिन हम नहीं कर रहे हैं. अब आप उसको कमर्शलाइजेशन कह लीजिए, आप उसको ये कह लीजिए कि जो हम पब्लिक मांगती है हम वो देते हैं. भाई लेकिन इसका जवाब ये है, आप वो देते हैं इसलिए पब्लिक मांगती भी है. जी वो तो बात मैं आपसे बिल्कुल सहमत हूँ. और एक कोशिश इसीलिए ये है कि इस तरह का प्लेटफॉर्म बनाने की अंडरस्टैंडिंग कव्वाली की, कम से कम हम लोग ये बात तो करें, कम से कम ये हम ऑडियंस के सामने लाएं तो कि कहाँ पर क्या ट्रेडिशनल लिरिक्स हैं जो कौन लोग लिख कर गए हैं, और आज आप उन लोगों का नाम तक नहीं जानते, उनके बारे में नहीं जानते हैं. आप ये जानते हैं कि ये फलाना एक्टर की गाई और फिल्माई हुई है, या किसी प्लेबैक सिंगर की गाई हुई है. यहाँ पर एक जो डर है कि कहीं आगे चल कर अगले 20 साल में प्लेबैक सिंगर्स को कव्वाली सिंगर्स ना कहा जाए, और कव्वालियों को कोई ना जाने क्योंकि वो यूट्यूब पर नहीं मिलते, वो आपके आईट्यून्स पर नहीं मिलते, तो पता चले कि वो गायब हो जाए. सो समवेयर वी हैव टू स्टॉप दिस, विच हैज़ टू बी अ जॉइंट एफर्ट. एंड थैंक यू सो मच सैफ साहब दैट यू नो यू मेड दिस पॉसिबल टुडे. देयर वाज नो अंडरस्टैंडिंग इनटू द पोएट्री ऑफ कव्वाली इफ यू हैडन्ट कम इन एंड No, I'm made very, people very grateful see so many layers of Qawwali together with such wonderful examples, kyunki wo bilkul sateek example dena bhi bahut zaruri hota hai. Bahut shukriya. Main ek aakhri cheez jo hai wo suna ke aapki sari baat ka jawab ek hi isme de deta hu, ki ye jo hamara syncretic culture hai jisko Qawwali represent karti hai. Ek bar sahab Delhi mein mutton milna band ho gaya tha, because there was some environmental law issue and the abattoir was shut. So the same poet Sagar Khayami, jinhone ilu ilu wala likha hai, he wrote ki aur iska jawab hai स्टीरियोटाइपिंग को खत्म करती है, कि एक महीना हो गया है बंद है हम पर मटन, दावतों में खा रहे हैं भिंडियां अहले सुखन, और खा के घुइयां, घुइयां क्या होती है अरबी, खा के घुइयां क्या दिखलाए शायरी का बांकपन, हो गए पालक का पत्ता नाजुकी से गुलबदन, और नफरतों की जंग में देखो तो क्या क्या हो गया, सब्जियां हिंदू हुई बकरा मुसलमान हो गया. यही बात जो है हमारे हिंदी और उर्दू के साथ हो गई है, आपने उसको मज़हबों से जोड़ दिया है. कव्वाली की ज़बान का मज़हब से कोई ताल्लुक नहीं है, वो मोहब्बत की ज़बान है. मज़हब की तो ज़बान हो सकती है, ज़बान का कोई मज़हब नहीं हो सकता. बहुत बहुत शुक्रिया.